साउंड आप सुन ही सकते हैं। तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है और आज हम लोग जा रहे हैं वीडियो शूट करने के लिए। तो बने रहिए ब्लॉग में, आगे दिखाते हैं वीडियो कैसा है, वीडियो बताइएगा। तो गाइस आइए दिखाते हैं जिस गाड़ी का हम लोग को वीडियो शूट करना है वो गाड़ी आ चुका है। देखिए यही आदमी है और इसी का गाड़ी है और इसी का गाड़ी का आज वीडियो शूट करना है। सिगरेट पी रहा है। चलिए गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं वीडियो शूट करने के लिए और दिखाते हैं आप लोगों को कहाँ पर हम लोग वीडियो शूट करने जा रहे हैं। बने रहिए ब्लॉग में। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं अपना डेस्टिनेशन पे और हम लोग गाड़ी का वीडियो शूट करने आए हैं। देखिए ये यही गाड़ी है, यही गाड़ी का हम लोग वीडियो शूट करेंगे। अब देख सकते हैं गाड़ी, देख सकते हैं गाड़ी थोड़ा सा गाड़ी का ले लिया गया है, थोड़ा सा लाइट वाइट पूरा टूट गया है और इसका नक्शा बिगाड़ने वाला आदमी यही है, देख सकते हैं इसको। तो बने रहिए। अरे लाइट का ठिकाना ही नहीं, इसको अभी लगा क्या करेगा। चल हटा इसको। सुविधा गई, सस्ता सुविधा साला। इसको क्या बोलते हैं रे? गाइस कमेंट करके बताइएगा, तो हमको पता नहीं है इसका नाम, कमेंट करके बताइए। चलिए देखिए, जगह देखिए पहले। और अभी हमारा एक टीममेट आ रहा है, गाड़ी का साउंड आप सुन ही सकते हैं। तो गाइस देख सकते हैं अभी हमारे पास एक और गाड़ी आ चुका है और इन दोनों गाड़ी का आज अभी वीडियो शूट करेंगे, देख लीजिए। जखन आइए तखने खाली। गाइस अभी गाड़ी स्टार्ट हो गया है। अभी अब आप लोग को गाड़ी का साउंड सुनाते हैं, साउंड चेक करके बताइएगा कमेंट में। देख सकते हैं गाड़ी का साइलेंसर नहीं है और अभी आप लोग साउंड सुन के बताइएगा। और गाड़ी ये भैया का है गाड़ी, थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा हमारे चैनल को। अभी गाड़ी का साउंड सुनाते हैं आप लोग। बताइए गाड़ी का साउंड कैसा है और गाड़ी का लुक बताइए। गाड़ी दिखने में एकदम खतरनाक लग रहा है, लेकिन बस थोड़ा सा ही मॉडिफाई किया गया है। और इसमें और अब अभी भैया जा रहे हैं, थोड़ा सा व्हीली ट्राई करेंगे। तो गाड़ी का लुक देख सकते हैं भाई। व्हीली मारता है कि नहीं? नहीं अभी देख सकते हैं व्हीली ट्राई करेंगे, व्हीली का ट्राई चल रहा है, देख सकते हैं गाइस पूरा खतरनाक टाइप से। तो कमेंट करके बताइएगा आप गाड़ी कैसा है और गाड़ी का आवाज़ कैसा करता है। और अभी व्हीली मारने का ट्राई चल रहा है पूरा। तेल नहीं देता है, तेल नहीं देता है तो गन्ना का जूस डालो। का चक्का नहीं उठता, चक्का का सब उठेगा, सब उठेगा टाइम टाइम से। का